कोई बात नहीं, मैं तो खिला ही सकता हूँ। चुप रहो। ये लो खाओ। अरे बस करो। खाओ ना, मैंने कहा ना बस करो। मुंह खोलो खाओ। मैंने कहा ना बस करो। चलो खाओ चुपचाप। छंगजी हो, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। हाँ बोलो, क्या कहना है? मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। किसी कलीग या फिर पार्टनर की तरह नहीं, बॉयफ्रेंड की तरह। हम डेट कर सकते हैं? ट्राई करें? ये मेरा ऑर्डर है। वो मैं सॉरी। ओह, संभल के, लगी तो नहीं? दिखाओ जरा। क्या हुआ आपको? आप ठीक तो है? हाँ लग